तो दोस्तों, ठंड के मौसम में सर्दी और खांसी से कैसे बच सकते हैं? आज आपके लिए लेकर आए हैं सिर्फ 60 सेकंड में कुछ सरल और प्रभावी टिप्स। टिप नंबर 1, रोज गर्म पानी पिएं। थोड़ा शहद और नींबू डालेंगे तो इम्यूनिटी भी बूस्ट होगी। टिप नंबर 2, हर्बल चाय जैसे अदरक, तुलसी चाय आपको ठंड से राहत देती है। टिप नंबर 3, ठंड में भाप लेना ना भूलें। नाक बंद और गला बंद के लिए ये सबसे अच्छा है। टिप नंबर 4, अदरक और शहद का मिश्रण सुबह शाम लें। ये एक प्राकृतिक उपाय है जो सर्दी के लक्षणों को कम करता है। टिप नंबर 5, हमेशा गर्म रहिए। मोटे कपड़े, मोजे और दुपट्टे का इस्तेमाल करें। टिप नंबर 6, विटामिन सी से भरपूर खाना जैसे ऑरेंजेस और गुजबेरी इम्यूनिटी को मजबूत रखते हैं। ये आसान टिप्स ठंड के मौसम में आपका ख्याल रखें। टिप्स पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें